हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों मैं बहुत दिन से इस चैनल पे वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि दोस्तों मुझे टाइम ही नहीं मिल पा रहा है। दोस्तों आज फाइनली मैं इस चैनल पे वीडियो अपलोड करूँगा। दोस्तों मैं कुछ मंगाया हूँ फ्लिपकार्ट से, देख सकते हैं। तो इसे हम ओपन करेंगे, अनबॉक्स करेंगे एंड अभी आप लोग को दिखाऊंगा इसमें क्या है इस बॉक्स में। और दोस्तों अभी इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो आने वाला इंपॉर्टेंट, जैसे दोस्तों ओयो रूम्स का मैं वीडियो बनाया था, उसमें बहुत सारा Q&A पार्ट सीरीज आने वाला है कि बहुत ऐसा कमेंट्स आया, उनका मतलब Q&A सीरीज बहुत जल्द आएगा। सबसे पहले मैं ओयो रूम्स का Q&A सीरीज लेकर आऊँगा 2-3, उसके बाद फिर ब्लॉग सब भी अब आना शुरू हो जाएगा। अब आप लोग को इस चैनल पे कंटिन्यू मतलब एक एक वीडियो कुछ दिन में, एक हफ्ते में देखने को मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं। उससे पहले दोस्तों जो लोग हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों आप लोग को बता दो, इसी टाइप का मैं वीडियो लेके आता रहता हूँ, ब्लॉग टाइप का, ट्रैवल ब्लॉग हो गया एंड कुछ अनवांटेड प्लेस हो गया, कुछ अनबॉक्स हो गया एंड कुछ मतलब अपना लाइफ स्टाइल का हो गया एंड जैसे ओयो रूम्स का हो गया। इस टाइप का मैं ब्लॉग लेके आते रहता हूँ, इंपॉर्टेंट सब ब्लॉग लेके आते रहता हूँ। चलिए आप लोग वीडियो में एंजॉय करते रहे। अभी इसे ओपन करते हैं। दोस्तों अभी जस्ट मुझे मिला ये प्रोडक्ट, अभी मतलब गांव में ही आया। दोस्तों आपको बता दूं, फ्लिपकार्ट का जो सर्विस अब गांव में भी अवेलेबल हो चुका है। तो दोस्तों जैसे अभी मैं गांव आया हूं, अभी बहुत दिन से, लगभग एक दो महीने से मैं गांव में हूं। तो दोस्तों गांव में आया है देने के लिए, जैसे आप लोग वीडियो से भी आप लोग को दिखा रहा हूँ, डिलीवरी बॉय आया था, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद चलिए इसे अनबॉक्स करेंगे। चलिए अब फटाक से इसे अनबॉक्स करते हैं एंड दिखाते हैं आप लोग को क्या है। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं कितना बोलने जा रहा हूँ एंड मैं इसे तो ओपन ही नहीं कर पा रहा हूँ। तो चलिए हम इसे ओपन करते हैं फटाक से। दोस्तों आप लोग बता सकते हैं क्या, जल्दी से कमेंट करके बताइए इसमें। दोस्तों ये बैग है, स्काई बैग है। दोस्तों देखते हैं, स्काई बैग कंपनी का है। और चलिए से हम इस पॉलिथीन को भी निकाल लेते हैं क्योंकि दोस्तों मेरा पुराना वाला बैग मतलब कचरा हो चुका था, इस कारण से मैं न्यू बैग मंगाया हूँ, देख सकते हैं। और आप लोग कमेंट करके बताइए कलर कैसा है एंड जरूर बताइए कलर कैसा है, आप लोग कैसा लगा बैग, देख सकते हैं स्काई बैग का है। और दोस्तों आपको बता दूं कि मैं अभी दिल्ली जाने वाला हूं, इस कारण से मेरा पहले वाला बैग पुराना हो चुका था, मतलब फट गया था चैन सब, इस कारण से मैं मंगाया हूं। तो दोस्तों आप लोग बताइए कि कैसा आप लोग को बैग लगा। चलिए इसे ओपन करके आप लोग को दिखाता हूँ। दोस्तों आप लोग को बता दो, इसमें टोटल 3 है दोस्तों रखने के लिए। दोस्तों देख सकते हैं, सबसे पहला जो है आप देख सकते हैं। और लैपटॉप, वैसे तो लैपटॉप भी कैरी कर सकते हैं, इसे स्पेशली लैपटॉप के लिए नहीं दिया गया। जैसे कि लैपटॉप के लिए यहाँ पे एक स्टेप दिया रहता था, बट दोस्तों यहाँ पे लैपटॉप ऐसे कैरी आप कर सकते हैं। तो एक ये हो गया दोस्तों, उसके बाद एक हो गया दोस्तों एक हो गया आपका ए हो गया एंड यहाँ पे भी एक चेन दिया हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ पे भी एक चेन दिया हुआ है, अंदर में कुछ सामान यहाँ पे भी रख सकते हैं। उसके बाद एक हो गया दोस्तों ए, इसमें देख सकते हैं कि एंड यहाँ से भी पेन रखने के लिए अच्छा दिया हुआ है दोस्तों। एंड एक फाइनली एक छोटा सा आई थिंक ए दिया हुआ है। हाँ, तो टोटल 4 कंपार्टमेंट है दोस्तों, इसमें देख सकते हैं इस तरह से। और दोस्तों अभी तक तो मुझे बैग अच्छा लगा, इधर भी दिया है एक वाटर बॉटल के लिए है एंड इधर भी दिया हुआ है दोस्तों एक। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा है दोस्तों, मतलब काफ़ी मुझे अच्छा लगा कलर। आप लोग कलर बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा बैग। और दोस्तों इसका रिव्यू काफ़ी अच्छा है, जैसे कि मैं इसे फ्लिपकार्ट से परचेज किया हूँ, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से जाइएगा। तो दोस्तों इसका काफ़ी अच्छा रिव्यू है, तो इसलिए दोस्तों और कलर भी मुझे अच्छा लगा, इसलिए मैं इसे परचेज कर लिया हूँ। एंड आप लोगों को प्राइस बता दो दोस्तों, मुझे 1440 रुपया पड़ा इस बैग का। अगर आप लोग लेना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, जाके ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा है दोस्तों एंड इसका रिव्यू भी काफ़ी अच्छा है एंड मतलब जो भी डिस्क्रिप्शन जब आप देखेंगे, रिव्यू पढ़ के देखेंगे तो काफ़ी अच्छा है। तो इसलिए मैं इस बैग को परचेज किया हूँ। और तो मुझे भी अभी तक तो लग रहा है काफ़ी अच्छा, पैसे के अनुसार से काफ़ी अच्छा है। एंड यहाँ भी पीछे जो दिया हुआ है काफ़ी सॉफ्ट है, मतलब कैरी कर सकते हैं आराम से इसे। दोस्तों यही है दोस्तों, आप लोग अगर लेना चाहते हैं ले सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग को वीडियो कैसा लगा, एक छोटा सा ब्लॉग तो नहीं था दोस्तों, बस मैं बैग आप लोग को दिखाया था। दोस्तों आप लोग को बहुत जल्द ही न्यू ब्लॉग देखने को मिलेगा। अब आप लोग को मतलब वेट ना करना पड़ेगा इतना दिन, 1 महीना 2 महीना। अब आप लोग को वीक में एक जरूर वीडियो देखने को मिल जाएगा ब्लॉग। और आप लोग जैसे बताऊँ कि अभी ओयो रूम्स का Q&A पार्ट सीरीज आएगा, तो सबसे पहले मैं वो 2-3 लेकर आऊँगा, उसके बाद आप लोग को ब्लॉग भी देखने को मिलेगा।
सो दोस्तों आज के लिए इतना था। उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियोस पसंद आया तो प्लीज एक लाइक एक कमेंट जरूर कीजिएगा। और दोस्तों नए मास्टर को स्टेप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे, ताकि दोस्तों जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोग नोटिफिकेशन मिल जाए। सो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं इसी टाइप के न्यू वीडियोज में। आज के लिए इतना ही, बाय दोस्तों, जय हिंद जय भारत।